हमारे मुख्यमंत्री जी आज यहाँ आ रहे हैं 8 दिन बाद। कल वो हाथियों को गन्ना खिला रहे थे, वो जंगलों में गेंडे से मिल रहे थे, गेंडे को मध्य प्रदेश लाने की कोशिश कर रहे थे। बच्चे पहला मरा जब चिट्ठी लिखी हमारे विधायक ने कि इसकी जांच होनी चाहिए, पोस्टमार्टम होना चाहिए। फिर हमारे विधायक ने, स्थानीय विधायक ने कहा कि एयर एम्बुलेंस हो, अच्छी सेवाएं हो, बच्चों को बचाना चाहिए। पूरी तरीके से अद्भुत अकल्पनीय लापरवाही का उदाहरण है ये। 16 बच्चों की जान जाना। मुख्यमंत्री से मेरा आग्रह है, इसी वक्त स्वास्थ्य मंत्री को बर्खास्त करोगे तो लगेगा कि आपने इस पूरे मामले को गंभीरता से लिया है। अगर ड्रग कंट्रोलर को बर्खास्त करोगे, पीएस स्वास्थ्य को बर्खास्त करोगे, कमिश्नर स्वास्थ्य को बर्खास्त कर, लगना चाहिए कि रीढ़ की हड्डी है सरकार की। अन्यथा अपने चेहरे पे जो कालिक पुती उसको पोंछने के लिए आज वो अभिभावकों से मिलना चाहते हैं। मुख्यमंत्री जी, सरकार जनता की होती है। आप जिन बच्चों को बचाने के लिए अभिभावकों ने अपना सब कुछ बेच दिया, उनको 1-1 करोड़ रुपए आप सहायता करो आर्थिक, वो बच पाएं। इस तरीके से केवल आके वीडियो विजुअल विज्ञापन हेडलाइन बनाने के बजाय मुख्यमंत्री के दायित्व को निभाओ। धन्यवाद।